अरे रुको रुको डंपर, पीछे हो जल्दी जल्दी से पीछे हो। देखो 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 देखो, लगता है यहाँ पर इस कैट को किसी ने दाब दिया है। अरे अरे बच्चों, ये तो इसके साथ बहुत गलत हुआ है। देखो देखो, कितना सुंदर सा सफ़ेद रंग का कैट है। अरे अरे बच्चों, चलो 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 जल्दी से इसको इस मिट्टी से आज़ाद करते हैं। इसको जल्दी से इस मिट्टी से उखेड़ लेते हैं। चलो चलो इसकी मिट्टी हटाते हैं। देखो देखो बच्चों, अरे बच्चों देखो देखो, कितनी सुंदर कैट है वाइट कलर की। अरे अरे वाह बच्चों, देखो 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 कितनी सुंदर कैट है। चलो चलो मैं जल्दी से इसकी। अरे बच्चों, यहाँ इसके पास ये क्या रखा है? अरे अरे, लगता है ये ड्रम भी बजाता है, जिसको हम ढोल बोलते हैं बच्चों। देखो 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 देखो, अरे वाह बच्चों, इसके पास तो ढोल है, ये ढोल को बजाता है इसको। देखो देखो, चलो चलो जल्दी से हम इसकी मिट्टी हटाते हैं, फिर इसका ढोल बजा कर दिखाएंगे आपको। अरे वाह, देखो देखो देखो, कितनी सुंदर कैट है। अरे अरे अरे, जल्दी से उखेड़ लेते हैं इसको इस मिट्टी में से। देखो देखो, हमने इसको उखेड़ लिया और इसको हिला देते हैं। जो जी इसके अंदर मिट्टी भरी होगी वो सब झड़ जाएगी। चलो चलो, हिला दी हमने, झाड़ दी है सारी। चलो चलो इसको ड्रम बजा कर देखते हैं। अरे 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 वाह बच्चों, देखो देखो कितना सुंदर कैट है, ड्रम भी बजा रहा है। चलो चलो चलो, इसको इस डंपर में खड़ा कर लेते हैं, यानी कि ट्रक गाड़ी में। चलो चलो इंगे खड़े हो। चलो चलो इसके अंदर इसे खड़ा करते हैं। अरे वाह बच्चों, अब तो हम बारात चढ़ाते हुए ले जाएंगे। देखो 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 देखो, ये ढोल बजाएगा। वाह बच्चों वाह, ये देखो, ऐसे लग रहा है जैसे किसी की बारात जा रही हो। देखो देखो देखो, क्योंकि बारातियों में बारात में पीछे ढोल वाले खड़े हो जाते हैं और आगे गाड़ी गाड़ी चलती है। ये देखो वाह बच्चों, ट्रक के अंदर खड़ा हुआ ये कैट कितना सुंदर लग रहा है। वाह, ये देखो, अरे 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 अरे, आज तो तुम किसी की बारात चढ़ा के ही मानोगे। ये देखो कितने शौक के साथ बजा रहा है ये इसे। अरे वो कैट, रुको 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 रुको, अरे ये तो रुक ही नहीं रहा। चलो चलो अब इसको रोक देते हैं। ये देखो, चलो चलो इस डंपर, इस ट्रक में बिठा के इसको हम अपने साथ घर ले जाते हैं। चलो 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 जल्दी चलो हमारे साथ। चलो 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 चलो। देखो बच्चों, आज हम आए हुए हैं जंगल में अपने सारे डंपरों और ट्रकों को ढूंढने के लिए। तो चलो चलो बच्चों, ढूंढते हैं। देखो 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 बच्चों, अरे वाह, ये देखो देखो बच्चों, लगता है यहाँ पर ये जेसीबी पड़ी है। अरे अरे बच्चों, इसके तो एलियनों ने पहिए भी निकाल दिए। देखो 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 अगले पहिए। अरे बच्चों देखो देखो, इसके पहिए यहाँ पर ही पड़े हैं। चलो चलो चलो, इन वाले पहियों को इस जेसीबी के अंदर हम अटैच कर देते हैं। ये अभी हमें जंगल के अंदर बहुत सारे अपने ट्रक और डंपर भी ढूंढने हैं। अरे अरे बच्चों, लगता है इसके खोचे भी नहीं है यहाँ पर। इसके अभी हमें खोचे भी ढूंढने पड़ेंगे पहिए अटैच करने के बाद। ये देखो बच्चों, इसका पहिया मैंने अटैच कर दिया। तो बच्चों चलो चलो, अब जल्दी से हम इसको सीधा कर लेते हैं। अरे वाह, कितनी अच्छी और सुंदर जेसीबी है। चलो चलो इसको लेकर चलते हैं। चलो ड्राइवर, लेकर चलो इसको। देखो देखो बच्चों, कैसे इस घास में पलट गई है ये। चलो चलो चलो, इसको सीधा कर देते हैं बच्चों। अरे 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 अरे, ये तो इस घास में अटक गई है। अरे अरे, चलो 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 जल्दी से चलो। चलो बच्चों, ये इतने जाने वाली है, हम और ट्रक ट्रैक्टर ढूंढने के लिए चलते हैं अपने इस जंगल में। देखो देखो बच्चों, यहाँ जंगल में तो हमें अब कुछ भी नजर नहीं आ रहा। चलो चलो इस साइड देखते। अरे वाह बच्चों, देखो देखो देखो, यहाँ पर लगता है वो जो हमें अभी जेसीबी मिली थी जिसके पहिए निकले पड़े थे, उसकी ये दोनों खोचे पड़े हैं। और यहाँ पर देखो देखो, ये अगला वाला खोचा है जिससे मिट्टी भरी जाती है, और ये पिछला वाला है जिससे हम डंपर में या ट्रक में मिट्टी भरते हैं, पिछले वाले खोचे से। तो चलो चलो बच्चों, इन वाले खोचों को ले जाकर हम उस जेसीबी में अटैच कर देंगे। चलो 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 चलो, लेकर चलते हैं। अरे अरे अरे, जेसीबी ड्राइवर, रोको रोको जेसीबी को। देखो देखो, हम आपके दोनों खोचे ढूंढ कर ले आए हैं। रुको रुको रुको, हम इन वाले खोचों को अभी आपके अंदर अटैच कर देते हैं। ये देखो बच्चों, ये वाला खोचा जो है ये अगला वाला खोचा है। चलो चलो इनको सही करके अटैच करेंगे हम। चलो चलो बच्चों, जल्दी से मैं जल्दी इन वाले खोचों को इसके अंदर अटैच कर देता हूँ। अरे अरे अरे, ये तो अटक रहा है यहाँ पर। चलो इसको खोल लेते हैं, इसे यहाँ पर इस टाइप से हम अटैच कर देते हैं। ये देखो बच्चों, ये कर दिया मैंने अटैच। अरे नहीं नहीं नहीं, इसका तो अगला खोचा टूट गया। चलो हम इस पर वेल्डिंग करा देंगे। चलो चलो चलो, अब इसका पिछला वाला खोचा अटैच कर देते हैं हम। चलो चलो जल्दी से कर देते हैं बच्चों। अभी हमें जंगल के अंदर काफ़ी सारे सामान ढूंढने हैं, ट्रक भी और डंपर भी। देखो देखो ड्राइवर, हमने आपकी जेसीबी बिल्कुल ठीक कर दी है, आप बस थोड़ा सारा वेल्डिंग करा लेना इसके अगले खोचे पर। आप जा सकते हो। चलो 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 चलो, लेकर चलते हैं।
देखो देखो बच्चों, इसका अगला वाला फोकस टूटा पड़ा है। चलो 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 बच्चों, जल्दी से अब हम इस वाली अपनी जेसीबी घर लेकर चलते हैं और इसमें अभी हमें वेल्डिंग भी कराना है। चलो चलो जल्दी से ड्राइवर, चलते रहो जल्दी से। अरे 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 ड्राइवर, यहाँ पर जरा देख कर उतारना, यहाँ पर बहुत काफ़ी बड़ा गड्ढा है। जरा आराम से आराम आराम से आराम आराम से। ओ नो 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 बच्चों, देखो देखो हमारी तो यहाँ पर पलट गई है। अरे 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 बच्चों, देखो देखो देखो, ओ नो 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 नो, ये तो सीधी भी हो गई। और इधर देखो इसके पहिया निकल गया और यहाँ पर देखो इसका खोचा भी निकला पड़ा है बच्चों। चलो चलो चलो, इसका खोचा और पहिए को अटैच कर देते हैं। चलो चलो, इस वाले पहिए को और इसको खोचे को अटैच कर देते हैं। रुको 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 रुको, जैसी भी देखो देखो बच्चों, हमें अभी इसका पहिए का यानी कि इसका खोचा भी अटैच करना है और उसका पहिया भी। देखो देखो बच्चों, अरे अरे अरे, लगता है ये तो बहुत दिक्कत कर देगा अब, क्योंकि पहले तो बहुत आसानी से हो गया था। ये देखो बच्चों, ये मैंने इसका पहिया तो अटैच कर दिया इसके अंदर। चलो चलो, इसका खोचा भी अटैच कर देते हैं। ये देखो बच्चों, ये मैंने इसका खोचा अटैच कर दिया और इस जेसीबी को मैं यहाँ पर ही छोड़कर जा रहा हूँ और चलते हैं अब हम आगे और अपने जंगल में और अपने काफ़ी सारे ट्रक डंपर ढूंढने के लिए। चलो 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 बच्चों, चलते हैं, तो जल्दी से चलते हैं जंगल में। अरे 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 अरे, देखो देखो बच्चों, यहाँ पर तो लगता है इस कार के पास बहुत बड़ा बिल है। अरे अरे, देखते हैं बच्चों, इस कार को उतार के ये किस चीज़ का बिल हो सकता है। अरे बच्चों, ये तो हमारे बड़े वाले जॉन डियर ट्रैक्टर का बिल है। अरे अरे अरे, लगता है यहाँ पर कहीं ना कहीं तो हमारा जॉन डियर ट्रैक्टर पड़ा होगा। चलो चलो उसको देखते हैं बच्चों, चलो चलो देखते हैं। ओ नो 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 नो, देखो देखो, लगता है यहाँ पर किसी ने ये डाल दिया है तोड़ फोड़ कर। देखो देखो, इसके पहिए भी उखेड़ के पल्ली तरफ फेंक रखे हैं जिस पे कार रखी थी अभी। चलो चलो, उन वाले व्हीलों को हम इसके अंदर अटैच कर देते हैं। ये देखो बच्चों, ये होंगे ये वाले व्हील। चलो चलो, बड़े वाले व्हीलों को इसके पीछे अटैच कर देते हैं। चलो चलो करते हैं। देखो देखो बच्चों, कितना गलत करा है हमारे साथ किसी ने। हमारे इस बड़े से जॉन डियर ट्रैक्टर के व्हील निकाल कर यहाँ पर डाल दिए हैं। देखो देखो, हम लेकिन इनको अभी अटैच कर देंगे। चलो चलो जल्दी से कर देते हैं। ये देखो बच्चों, हमारा जॉन डियर ट्रैक्टर तो मिल गया। अभी हमें ट्रक ढूंढने और हैं, अभी जंगल में जाना है और डंपर और ट्रक ढूंढ के लाने हैं। देखो देखो, ये हमारा जॉन डियर ट्रैक्टर तो हो गया सही। चलो चलो, इसको यहाँ पर ही रख के आगे चलते हैं जंगल में। चलो चलो चलते हैं जल्दी से जल्दी। अरे अरे अरे, देखो देखो बच्चों, यहाँ पर भी एक एयरप्लेन क्रैश हुआ पड़ा है। अरे अरे अरे, देखो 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 देखो, इसके तो सारे अजर पजर सब इस साइड वाइड पड़े हैं। चलो चलो, इसके हम पहिए भी अटैच कर देंगे और इसे पूरा ठीक कर देंगे। चलो चलो कर देते हैं इसको जल्दी से ठीक। देखो देखो बच्चों, इसका अगला पहिया लगा देते हैं पहले। ये देखो देखो, लगा रहे हैं हम इतने पहिया। इतने तुम हमारी वीडियो को लाइक कर दो, आपको बहुत देर हो गई ये वीडियो देखते देखते। जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो और बने रहो वीडियो में। देखो देखो देखो, हमने पहिए तो लगा दिए हैं। अब इसके ऊपर वाला जो कि इसका सॉकेट क्या बोलते हैं इसको, जितने बड़ा फ्रेम है इसको लगा देते हैं। देखो देखो, ये भी अटैच कर दिया हमने। चलो चलो, अब आपको हम थोड़ा सारा इसे चला कर दिखाएंगे अभी जोड़ने के बाद। ये देखो बच्चों, कितना सुंदर सा एयरप्लेन है। ये देखो, पता नहीं किस टाइप से क्रैश हो गया यहाँ पर। देखो देखो, कितना सुंदर एयरप्लेन है। चलो चलो चलते हैं फिर जंगल की तरफ और ढूंढ कर लाएंगे अभी हम काफ़ी सारे अपने खिलौने ट्रक और डंपर। चलो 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 चलते हैं जल्दी से। अरे अरे अरे, ओ नो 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 बच्चों, देखो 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 देखो, लगता है यहाँ पर भी एक्सीडेंट हुआ पड़ा है। अरे बच्चों, देखो देखो, यहाँ पर तो सुपर कार में और इस डंपर में एक्सीडेंट हुआ पड़ा है। चलो चलो, इन सभी सामानों को हम जल्दी से ठीक कर देते हैं, इस सुपर कार को भी और डंपर को भी। देखो देखो, यहाँ पर तो बहुत काफ़ी बड़ा नुकसान हुआ पड़ा है बच्चों। पता नहीं कैसे कैसे इन दोनों में एक्सीडेंट हो गया। लगता है यहाँ पर तो कोई मरीज भी नहीं है। मरीजों को तो एम्बुलेंस में भरकर पुलिस ले गई होगी। चलो चलो, हम इन दोनों वाहनों को हम जल्दी से ठीक कर देते हैं। ये वाहन अपने आप ठीक होने के बाद कोई ले जाएगा इनको, जिसके होंगे हम इनको यहाँ पर भी रख देंगे। फिर अभी हमें जंगल में भी जाना है, अभी खिलौने ढूंढ के लाने हैं अपने अपने। जल्दी से चलेंगे, जल्दी जल्दी ठीक कर देते हैं इसको। देखो देखो बच्चों, हमने इस कार को तो ठीक कर दिया है। देखो चलो चलो, अब इस डंपर को भी ठीक कर देते हैं। ये देखो बच्चों, देखो देखो, कार तो चलने लगी। चलो चलो, अब इस वाले डंपर के ऊपर का सारा ढांचा वाँचा सब अटैच कर देते हैं इसके अंदर। देखो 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 देखो, कितना सुंदर सा ट्रक डंपर है। चलो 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 जल्दी से कर देते हैं। इसका अगला वाला तो हमने कर दिया, अब इसकी पिछली ट्रॉली भी अटैच कर देते हैं। ये देखो बच्चों, आज इनके किसी की भी पहिए वहिए तो नहीं टूटे, जो जो सामान टूटा था हमने लगा दिया है। चलो चलो, इन दोनों को यहाँ पर ही खड़ा करके चलते हैं हम जंगल में अपने ट्रक डंपर ढूंढने के लिए। ओके बाय बच्चों।